रहीम, आप देख रहे हैं शेरवानी एक्सप्रेस। मैं हूं आपका भाई मोहम्मद इमरान ख़ान शेरवानी। आप हमारे यूट्यूब चैनल शेरवानी एक्सप्रेस को, टिकटॉक आईडी शेरवानी एक्सप्रेस को आप फॉलो करें, फेसबुक पे शेरवानी एक्सप्रेस इनक्यूबेटर मुल्तान को आप फॉलो करें। ये मशीन इधर से खुल जाती है, खोल के 4 क्लिप लगे हुए हैं, आप आराम से सफाई कर सकते हैं। टम्परेचर आ रहा है इसका, साथ में ह्यूमिडिटी का आ रहा है, ठीक है, वाटर का सिस्टम आ रहा है। अब मेरा नंबर नोट कर लें, 03,744,107 मुल्तान शहर चौक कुमारा वाले पे इंटर होंगे, मासूम शाह रोड पे अलमदीब सेंटर है, मोबाइल प्लाजा, उसके ऊपर वाले फ्लोर पे आ जाना है। शॉप नंबर 1718 है। टाइमिंग है सुबह 9 से शाम 9 बजे तक। फ्राइडे को ऑफ होती है, बाकी दिनों में वर्किंग है। दूर दराज से आने वाले कस्टमर अगर जो रास्ते में हों दुकान के करीब पहुंच जाने के लिए, वो परेशान ना हो, वो कॉल करें। रात के टाइम अगर आ रहे हैं, इस तरह 8:30 का टाइम है, तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे उनके लिए, ताकि वो अपनी चीज़ बाय करके जा सकें। आप कोशिश करें कि हमारी शॉप का विज़िट करें और आके अपनी चीज़ को तसल्ली करके लें। ये इसके ओवरहीट एग्जॉस्ट सिस्टम है, इसे आप खोल सकते हैं, इजीली बंद कर सकते हैं। ये देखिए जिस तरीके से ये खुल रहा है, बंद हो रहा है। ऑटो ह्यूमिडिटी कंट्रोल सिस्टम के अंदर है। वाटर टैंक है, वाटर आप यहाँ फिलअप कर देंगे, वाटर आपका यहाँ आ जाएगा। ये आप देख सकते हैं ह्यूमिडिटी का, ये टेम्परेचर का आ रहा है, ये ह्यूमिडिटी का आ रहा है, ये वाटर का सिस्टम है। ये यहाँ से लॉक हो जाते हैं गिलास, इस तरीके से ये लॉक हो गए गिलास दोनों। अब इस तरीके से ये लॉक खुल गया और ऊपर से गिलास उठा सकते हैं। आपका ये इनक्यूबेटर रूम में पड़े हुए एक शोपीस की शक्ल से भी देखा जा सकता है। बहुत ज़बरदस्त इनक्यूबेटर है, HID कंपनी का, 220 वोल्टेज पे चलता है। अगर कोई 12 वोल्ट पे चलाना चाहता है वो DC इन्वर्टर के थ्रू इसे चला सकता है। ये बेल्ट सिस्टम के अंदर है। जिस तरह आपने पैरट्स के चिक्स रखने हैं, इसलिए मैं आपको ये टुकड़ियों की स्पेस कम करके दिखा रहा हूँ कि आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप तीतर, बटेर, मुर्गी, पैरट्स, तमाम अंडों को आप रख सकते हैं इसके अंदर। बेल्ट सिस्टम के अंदर है, बहुत ज़बरदस्त इनक्यूबेटर है। साइडों से इसकी टेम्परेचर मिलता है, इसे फ़ैन वगैरह सारा सिस्टम इसमें लगा हुआ है। 220 वोल्टेज के ऊपर है ये, बहुत ज़बरदस्त इनक्यूबेटर है। ये देखें ह्यूमिडिटी भी शो करता है, ह्यूमिडिटी कंट्रोल भी करता है, और टेम्परेचर भी बहुत ज़बरदस्त इनक्यूबेटर है। ये 4 क्लिप लगे हुए हैं इसके, यहाँ से आप इसे खोल भी सकते हैं, बंद भी कर सकते हैं। बॉडी PVC की बहुत हार्ड है। आप ये मेरा नंबर एक दो फिर नोट कर लें, स्टिकर आ रहा है, आप इसमें से स्क्रीनशॉट निकालें और ये रख लें। ये 4 इसके पॉइंट दिए हुए जिन्हें आप खोल सकते हैं आराम से और मशीन को साफ़ करके बंद कर सकते हैं। 2 आगे हैं, 2 पीछे हैं। यहाँ पानी आप फिल कर दें, ऑटो ह्यूमिडिटी कंट्रोल के अंदर है। जब मशीन चालू करें यहाँ से लॉक कर दें, कोई आपकी मशीन खोल नहीं सकेगा। ये देखें मशीन लॉक हो गई है। असल में आपको पिछली साइड से इसका ये क्लिप बिठाने पड़ेंगे, जो क्लिप है यहाँ से अंदर जाएंगे तो ये मुकम्मल लॉक हो जाएगी। ये देखें लॉक हो गई है, शीशा लॉक हो गया, अब ये खुल नहीं सकेगा, आपका बंद हो गया। बहुत ज़बरदस्त सिस्टम है इस मशीन का। ये इसका ब्रूशर साथ में आ रहा है, 220 वोल्टेज के ऊपर है, 140 वाट इसकी पावर है। आप ये DC इन्वर्टर के थ्रू बैटरी पे भी चला सकते हैं। ये बुक भी आपको मैं दिखा देता हूँ वीडियो के अंदर मुकम्मल। जो पढ़ना चाहता है स्क्रीनशॉट निकालें, आराम से इसे पढ़ ले। इनक्यूबेटर अपने टाइम का बहुत ज़बरदस्त है। ये हमने पिछले साल भी बहुत माल बेचा था, उससे पिछले साल भी बेचा था, इस साल भी इसकी डिमांड है। बिलखुसूस पैरट्स वाले दूर दराज इलाकों से आर्डर करते हैं और इसका अच्छा रिज़ल्ट है। लोग दूसरी कंपनियों की मशीन, कोरिया और UK की मशीनरी को रद्द करके ये मशीन लेते हैं, क्योंकि उनको रिज़ल्ट मिलता है, उनका फ़ायदा होता है। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। टिकटॉक आईडी शेरवानी एक्सप्रेस को आप फॉलो करें, फेसबुक पेज शेरवानी एक्सप्रेस इनक्यूबेटर मुल्तान को फॉलो करें, और हमें दुआओं में याद रखें। नंबर एक दो फिर नोट कर लें, 03,744,107। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ़ी अमान अल्लाह।